आज के इस वीडियो में हम बेस्ट हेयर ड्रायर अंडर 1000 के बारे में बात करने वाले हैं। अगारो प्रीमियम हेयर ड्रायर, अगारो की तरफ से आने वाला ये हेयर ड्रायर 1400 के वेटेज के साथ आता है, जिसमें आपको 3 डिफरेंट हीट सेटिंग्स मिल जाती है। इस हेयर ड्रायर के अंदर आपको कूल शॉट का भी फीचर दिया गया है। साथ ही साथ इसमें आपको फोल्डेबल हैंडल मिल जाता है, जो इसके यूजेज को और इजी बना देता है। इस हेयर ड्रायर के अंदर आपको 1.8 मीटर लंबी पावर कॉर्ड मिल जाती है, जिसमें हैंगिंग लूप भी दिया गया है। सेफ्टी की बात करें तो इसमें भी आपको सभी सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं एंड अभी इसकी करंट प्राइस 1000 के करीब है। एंड अगारो का ये हेयर ड्रायर 2 ईयर की ओवरऑल वारंटी के साथ आता है।